हर प्रेम कहानी उस दिन शुरू होती है जब दो लोग मिलते हैं और खत्म तब होती है जब वो बिछड़ते हैं। तेरे जाने का गम और ना आने जान तो वो भी लेता है जो तड़पाता है और फिर खुद ही मरहम बन जाता है। इश्क हाय मैं मर जाऊं। बहुत आई